मेरे अंकल ना रात में बहुत खर्राटे मारते हैं। पता नहीं एक रात में ऐसा क्या हो गया कि उनकी डेथ हो गई। हाँ भाई, इस कंडीशन को बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। इसमें क्या होता है, जो इंसान खर्राटे मार रहा होता है ना, तो सोते सोते उसके एयरवेज नैरो हो जाते हैं, ऑक्सीजन अंदर कम जाती है, सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, दिमाग पर और दिल पर बहुत बेकार प्रभाव पड़ता है विदाउट ऑक्सीजन। तो सोते सोते ही इंसान मर जाता है। तो अगर आपकी फैमिली में या आपका दोस्त कोई भी खर्राटे मारता हो तो उससे एक बार बोल देना कि अपना चेकअप करा ले ईएनटी के पास जाके, क्योंकि अगर उसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हुआ तो सोते सोते जान जा सकती है। इस वीडियो को शेयर कर देना सभी के पास ताकि लोग इससे जागरूक हों और किसी की जान बच सके। शेयर इट।